एवरीवन, फिर से एक नए वीडियो आप सभी का स्वागत है। आज का हम लोग बात करने जा रहे हैं इंजन के ऊपर कि काफ़ी सारे भाई मुझे ऐसे कॉल करते डेली बताते हैं भाई कि मैंने बाइक का इंजन फिटिंग किया। इंजन फिटिंग करने के बाद कुछ अजीब तरह के जैसे साउंड कर रहा है। कोई भाई मुझे कॉल करके बता रहा है भाई गियर में दिक्कत कर रहा है। कोई मुझे कॉल करते हैं, मतलब बहुत तरह काफ़ी सारे प्रॉब्लम मुझे शेयर करते बताते हैं। तो मतलब आज जो गाइस मैं बताऊंगा इस वीडियो पर, अगर आप लोग इंजन बांधते हैं किसी भी गाड़ी का, मैं किसी भी गाड़ी का बात कर रहा हूँ, मैं किसी भी गाड़ी इंजन बांधते हैं तो कुछ मैं ऐसा आप लोग को तरीका बताऊंगा कि उस सब चीज़ का फॉलो करते हैं आप लोग तो इंजन का जो साउंड है ना वो मतलब बहुत हद तक से हो जाएगा, बहुत बढ़िया निकलेगा आपका। और बजट का ये बात आता है, काफ़ी सारे भाई यहाँ मुझे कमेंट भी कर सकते हैं भाई कि बजट भी अगर ज़्यादा सामान चेंज करे तो बजट बढ़ जाता है। तो कम बजट में भी इंजन का साउंड को ठीक कर सकते हैं। किस तरह करना है आपको वीडियो को पूरा देखना लास्ट तक। लास्ट में बताऊंगा आपको पास कम बजट अगर आपके पास है तो कम बजट में भी इंजन का साउंड को बेहतर कर सकते। कुछ ऐसा तरीका है उस सब चीज़ को आप फॉलो करके समझे। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखना एंड चैनल को पहले और आए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि मैं डेली इस तरह जानकारी आपको मैं दे पाऊँ, आप लोग मैं दिखा पाऊँ। तो चलिए वीडियो को सबसे पहले हम लोग बात करेंगे कि इंजन अगर हम लोग जब भी फुल इंजन करते किसी भी गाड़ी का, पल्सर हो गया, स्प्लेंडर, डिलक्स, ग्लैमर, किसी भी गाड़ी का, अगर कस्टमर का बजट अगर ज़्यादा है तो हम लोग तो झाड़ के काम कर देते। काफ़ी सारे बार मुझे ऐसे भी कॉल करते हैं कि भाई मैंने सारा काम कर दिया, कलर जैसे मैंने डाल दिया, जीबीटी पिन डाल दिया, टाइम इंजन किट डाल दिया, मतलब हर एक चीज़ डाल दी तो भी साउंड सही नहीं हो रहा है। तो भाई क्या चीज़ का साउंड होगा, मतलब मुझे बहुत कॉल करते समझे। इसलिए मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ काहे कि मुझे कॉल करने का आप लोगों को जरूरत नहीं है। वीडियो को देखिए, पूरा समझ कर देखिए। आप लोग को मैं बता दूंगा क्या क्या चीज़ को फॉलो कीजिएगा इंजन का साउंड क्वालिटी बेहतर निकले। इस तरह साउंड क्वालिटी निकलेगा कि मज़ा आ जाएगा सुन के। इंजन जब हम लोग फिटिंग करते हैं, इंजन फिटिंग करने सबसे बड़ा चैलेंज इंजन का साउंड ठीक करना। मतलब कोई भी अगर मिस्त्री इंजन को फिटिंग करता है, इंजन फिटिंग किया, पूरा काम किया इंजन का, इसके बाद जब स्टार्ट कर रहा है तो कहीं से टाइपेट का आवाज़ आ गया, टाइम इंजन का आवाज़ आ गया, क्रैंक बैरिंग का आवाज़ आ गया, या तो सांस झरझर का इस तरह का साउंड देखने को मिल गया, या गियर का डिस्टर्ब करने शुरू कर, मतलब 5 तरह का दिक्कत उसमें देखने को मिल जाता है। तो इस तरह का दिक्कत होता है ना, तो मुझे कॉल करते भाई इस तरह का क्या क्या करे, मतलब तो मैं वीडियो बना रहा हूँ। इसलिए आप लोग अगर आप नया मैकेनिक है ना, वीडियो को पूरा देखिए, आपको बहुत काम आएगा। और आप एक्सपर्ट है, बहुत दिन से काम कर रहे हैं तो वीडियो को स्किप कर सकते हैं, यहाँ से जा सकते हैं वीडियो को छोड़ के। क्योंकि आज का जो मेरा वीडियो होना है पूरा न्यू मैकेनिक के लिए, जो काम सीख रहे हैं, अभी नया नया दुकान की है, काम करने का आइडिया नहीं होता है, मतलब इंजन बांध देते काम करते, आइडिया नहीं मिलता कौन सा पार्ट चेंज करने से साउंड बेहतर होगा, कौन सा पार्ट चेंज करने से कस्टमर का पैसा बचेगा, उस तरह मतलब आइडिया नहीं मिलता ना। तो आप लोग को पुराना हो चुका तो काम करते आदत हो गया, तो आप लोग तो समझ सकते हैं। तो मैं सिर्फ नया मैकेनिक के लिए वीडियो बना रहा हूँ। जो मेरा एक्सपीरियंस है 6-7 साल को ही आप लोग को बताऊंगा, ज़्यादा कुछ बताऊंगा नहीं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहला हम लोग बात करेंगे इंजन का। इंजन काम करते तो क्रैंक से स्टार्ट करते हैं। तो जब भी ना आपके पास अगर बजट है, कस्टमर का कहना है कि मुझे इंजन का साउंड सही चाहिए, खर्चा का टेंशन नहीं है, कस्टमर की बात बता दिया, इंजन का साउंड सही चाहिए, खर्चा का कुछ मतलब नहीं, जितना खर्चा को मैं करने तैयार हूँ। तो उस तरह कस्टमर तो बढ़िया है, मिस्त्री के लिए बढ़िया है, काम करने वाला जो है उसके लिए बढ़िया, वो दिल खोल के काम करता है। कोई ऐसे कस्टमर आ जाता है, नहीं भाई मुझे कम बजट में करना है, वो इस तरह मुझे बताया कम करने का, मतलब कम करके लो। तो उन सब लोग जब आता है ना तो काम करने में दिक्कत से आ जाता है, कहाँ से करे कैसे करे समझ में नहीं आता, समझे। तो उस सब काम किस तरह करना बताऊंगा, भी वो लास्ट में बताऊंगा, प्लीज़ वीडियो पूरा देख रहे हैं। तो सबसे आपको क्या करना, इंजन जब जगह पूरा खर्चा कष्ट करने वाला कस्टमर है तो आपको इंजन का क्रैंक जो है ना उसका झाड़ के बनाना है, उसका कनेक्ट असेंबली चेंज करना है, दोनों मैन बेरिंग चेंज करना है, इसका क्रैंक को अच्छा खाद वाला, अच्छा लेद वाला जो है उससे काम करवाना है। क्रैंक को अच्छा लेद वाला से काम कर, क्रैंक को बढ़िया से बनाना है, मैन बेरिंग, उसका क्रैंक का रेड असेंबली डाल देना है, सब कुछ नया डाल, रिपेयरिंग नहीं करना है, क्रैंक रिपेयरिंग नहीं करना। आपको कम बजट अगर रिपेयरिंग करके चला सकते हैं। मैंने बताया ना, अगर कस्टमर कह रहा है कि मेरा पास बजट का मैं किस तरह बना देता हूँ, आप क्रैंक को रिपेयरिंग कर दीजिए। अगर उसका गोली ओवर साइज का आता है, जो क्रैंक का अंदर गोली लगता है ना, छोटा छोटा बॉल विसा लगता है, उसका एक्स्ट्रा ओवर साइज का भी आता है, पॉलिश करके हम लोग को अक्सर बाइक में लगाते हैं। अगर कम बजट है तो पॉलिश करके लगा दीजिए, बिंदु चलेगा, 6 महीना साल तक खींच ले, दिक्कत नहीं होता है। अगर लॉन्ग लाइफ तक वो इंजन चलाना है कि मतलब 5 साल तक देखना ना पड़े, मतलब 1 लाख किलोमीटर देखना ना पड़े, तो आपको असेंबली से डाल देना। क्रैंक का जो किट होता है, मतलब जो रेड असेंबली हो गया, मैन बेरिंग, दोनों डाल देना, आपको क्रैंक का झंझट खत्म। आप बात करते हैं क्लच साइड में। क्लच साइड में क्या काम करें, क्लच साइड में आपको कुछ कैसे काम करना है कि मतलब गियर सीट अगर गाड़ी में दिक्कत कर रहा है, गियर का मैं बस बात कर लेता हूँ, गियर सीट दिक्कत कर रहा है। आप लोग अगर इंजन स्टार्ट गाड़ी लेकर आए थे पहले ना, तो इंजन को थोड़ा रेस ला कर चेक करा, आखिर इंजन साउंड किस चीज़ का आ रहा है, कहीं से हम लोग का क्रैंक का तो पूरा आवाज़ नहीं आ रहा है, टाइम इंजन का आवाज़ नहीं आ रहा है, वो गाड़ी का साउंड नहीं कर रहा है, उससे सबसे चेक करना, उस सब चीज़ को समझे। यही सब चीज़ें फंस जाते हैं लोग, मतलब मैकेनिक नया नया मैकेनिक कहीं सब चीज़ें फंसते का, इंजन लेकर तुरंत इंजन खोल देता है। इंजन तुरंत खोलना नहीं है,
सबसे पहले इंजन को स्टार्ट करना है। स्टार्ट को साउंड का वो सुनना है कि हमको इंजन में किस चीज़ का साउंड कर रहा है और हमको काम किस चीज़ का करना है, उस हिसाब से काम करना है। इंजन पूरा खोल दिया, लास्ट में पता चला क्या काम करे बैठे और क्या चीज़ का साउंड निकल गया। आपको इंजन को स्टार्ट करना है, साउंड को सुनना है किस तरह क्या चीज़ का साउंड निकल रहा है, तब जाके आपको उस चीज़ को मतलब अच्छा से देखना है। इंजन को स्टार्ट करके हम लोग को वॉल गार्ड का साउंड नहीं आ रहा है, झरझर साउंड कर रहा है, तो काफ़ी सारे झरझर का टाइम चेन से हो सकता है, वॉल गार्ड से हो सकता है, टाइपेट से हो सकता है, रोकर से हो सकता है, कैम का बैरिंग से हो सकता है, मतलब हर चीज़ से होता है ना। तो आपको उस चीज़ को बढ़िया से देखना है कि आवाज़ किस चीज़ का, उस हिसाब से आपको काम करना है, समझे। आपको ऐसे आलामक्खा पार्ट्स चेंज नहीं करना है, ये चीज़ डाउट हो रहा है इसी को चेंज कर दे, इससे डाउट आपको नहीं रहना, आपको कंफर्म हो जाना है नहीं इस झरझर का साउंड आ रहा है, इसमें टाइमिंग चेन का साउंड है। टाइमिंग चेन आपने किट डाल दिया, आपको लग रहा टिक टिक मार रहा है। गर्म टिक टिक दो तरह का होता है, कभी कभी मालूम है आप लोग क्या होता है, मैं आपको अपना इसमें बता रहा हूँ। टिक टिक जो होता है ना, अगर आपका मतलब हेड जो होता है वॉल गाइड, भेल के गाड़ी जो होता है अगर कट जाएगा ना तो टिक टिक साउंड कब आएगा मालूम आपको, इंजन जब आपका हीट हो जाएगा, गाड़ी ऐसे ही बांध के इंजन फिटिंग करके दे दिए, कुछ दिक्कत नहीं हो, आप आराम से कस्टमर जब ले जाएगा फ़ोन करेगा आपको कि भाई इंजन से किटकिट का साउंड आ रहा है। तो किटकिट का साउंड क्यों आता है समझे, वो जो वॉल का गाइड होता है ना, गाइड का साउंड करता है। गाइड अगर कट जाएगा आपका तो इंजन जब गर्म हो जाएगा इस तरह साउंड नहीं करेगा, जब गर्म होगा ना तब टिक टिक का साउंड मारेगा। इसे नॉर्मल ठीक रहेगा, चलेगा, दिक्कत नहीं है। मतलब अगर आप उस स्पीड चला रहे हैं उसके बाद मतलब इंजन हीट हो गया उस समय टिक टिक आना शुरू कर देगा, वॉल गाइड से चिड़चिड़ापन का साउंड आना शुरू कर देगा, समझे। ये तो वॉल गाइड का काम था। और बताऊँगा आगे आप लोग वीडियो पूरा वीडियो मैंने थोड़ा बहुत लंबा होगा लेकिन आपको इससे इन्फॉर्मेशन बताऊंगा ना, मजा आ जाएगा दोस्तों, समझे। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। तो गाड़ी में गियर चेक करना, गियर ला के हम लोग का गियर काम का, अक्सर बाइक में हीरो होंडा हम लोग देखा है ये 3 नंबर गियर छोड़ता है। 3 नंबर गियर पिनियन जो होता है वो ज़्यादा कटता है। तो अगर कस्टमर के पास बजट कम है कि नहीं मैं पिनियन चेंज नहीं करता, अपने मैं ट्रिक बता रहा हूँ यहाँ पर, समझे। अगर उसको 3 नंबर गियर छोड़ रहा है तो आपको मतलब उसके पास बजट नहीं है 3 नंबर गियर चेंज करें, तो 3 नंबर गियर पिनियन नीचे को वॉशर रहता है, इसके ऊपर दिख रहा होगा साइड में आप लोग को 3 नंबर गियर पिनियन जो लगता है उसका नीचे को वॉशर रहता है, उस वॉशर को आपको साइड कर देना, साइड नहीं करना उसको हटा देना, इसको ऊपर डबल वॉशर देके इसको पैक कर देना। जो 3 नंबर गियर पिनियन के ऊपर पिनियन जो लगेगा ना उसमें वॉशर रहा 3 नंबर पिनियन के ऊपर जब पिनियन लगेगा मतलब वॉशर लगेगा वहाँ वॉशर रहा 3 नंबर पिनियन के ऊपर वॉशर लगता है, इसके बाद पिनियन लगता है। तो आपको दोनों वॉशर एक साथ देना है, इसके बाद फिर ऊपर एक वॉशर लगता है, मोटा सा वॉशर लगता है। तो आपको उस तरह वॉशर हटा देने से 3 नंबर गियर का पूर्ण सॉल्व हो जाएगा, समझे। गियर बॉक्स खत्म हो गया, खत्म उस तरह काम कर देना। अगर बजट है तो नया डाल दीजिए, 3 नंबर गियर पूर्ण सॉल्व हो जाएगा। अभी चलो बात करें क्लच में क्या क्या काम करना पड़ेगा। क्लच में कि क्लच हम लोग का बर्फी मतलब इंजन का साउंड, क्लच से भी काफ़ी सारा भाई साउंड आता है, क्लच से भी खटखट कभी कभी क्लच आप दीजिएगा तो साउंड ठीक हो गया, इससे क्लच छोड़े साउंड आना शुरू कर दे। उसका साथ अमल में हम लोग का जो हॉजिंग होता है क्लच का, हॉजिंग के अंदर एक बूस्ट लगता है, क्लच हॉजिंग के अंदर एक बूस्ट लगता है। जब बूस्ट जब कट जाएगा ना तो तब उसको आपको साउंड सुना मिलेगा। कब सुना मिलेगा, जब कैसे क्लच छोड़ दें उससे घट का साउंड सुनाई देगा, और जैसे क्लच दाबे साउंड शांत, तो उससे समझना अंदर का बूस्ट जो रहता है बूस्ट कट जाने से साउंड आएगा। और ग्लैमर गाड़ी की अगर बात किया जाए, ग्लैमर में वैसे मैं बहुत सारे गाड़ी में देखा है जो क्लच पल्ला रहता है उसमें एक बैरिंग रहता है, क्रैंक जिसमें लगा रहता है, मतलब क्लच पल्ला में जो बैरिंग रहता है क्रैंक जिसमें रहता है वो बैरिंग को जरूर चेंज कीजिएगा। मतलब मैंने एक इंजन में मतलब मैंने अपना एक्सपीरियंस बता रहा हूँ, मैंने इंजन को पूरा खोल दिया था आवाज़ के लिए, मतलब ऐसा लग रहा है क्रैंक आवाज़ कर रहा है यार, ऐसा लग रहा है क्रैंक साउंड कर रहा है। लास्ट में मुझे बहुत मतलब समझने के बाद मैंने उसका बैरिंग को जब गौर से मैंने घुमाया, बैरिंग जब चेंज किया तो मुझे साउंड ठीक हुआ था। तो आप लोग ग्लैमर बाइक इंजन अगर कर रहे ग्लैमर सुपर स्प्लेंडर का तो क्लच पल्ला का बैरिंग जरूर चेंज कीजिएगा, बहुत दिक्कत आता है क्लच पल्ला का बैरिंग से, समझे, जरूर चेंज कीजिएगा। क्लच पल्ला बैरिंग चेंज करें तो साउंड ठीक हो जाएगा। इसके बाद हम लोग का जो प्राइमरी गियर जीबीटी पिनियन, अगर कस्टमर का बजट ज़्यादा है, उसने कह दिया कि झाड़ के काम करना इंजन के साउंड से मतलब है, तो उसका जीबीटी पिन को जरूर चेंज कीजिए। कौन सा गाड़ी बता, सब गाड़ी में नहीं, जीबीटी पिन आखिर सब गाड़ी में चेंज करें साउंड बेहतर होगा। आपको होंडा शाइन हो गया, ग्लैमर हो गया, सुपर हो गया, यूनिकॉर्न हो गया, पल्सर हो गया, ये सब बाइक में इंजन कभी कर दीजिए। पल्सर में बात करते हो, पल्सर का इंजन करते तो सीजर गियर जरूर चेंज कीजिएगा। सीजर गियर जो होता है उसका सीजर गियर टाइमिंग सही से कीजिएगा, उसको चेंज ही कर दिए। सीजर गियर का झर का साउंड सुना देगा सीजर गियर का, तो उसको चेंज कर दीजिएगा। सीजर गियर पल्सर इंजन बांध रहे हैं, अगर झरझर का साउंड कर रहा है ज़्यादा तो अक्सर तो पल्सर में नहीं आना, जितना पल्सर है उसमें तो दिख रहा है झरझर का साउंड, मतलब मज़ा नहीं आ रहा पहले ऐसा पल्सर में, तो सीजर गियर जरूर चेंज कीजिएगा उसका। अगर सीजर गियर का साउंड ना बहुत ज़्यादा निकलता है पल्सर में, झरझर साउंड करेगा, सांस मारेगा, वो सीजर का साउंड होता है, समझे। तो आप सीजर का जरूर चेंज कीजिएगा। सीजर का टाइमिंग इस तरह का वीडियो बना कर रखा, डिस्क्रिप्शन में लेंगे, आप लोग जाकर देख सकते हैं मैंने किस तरह बताया है, मैंने सीजर किस तरह मिलाना चाहिए। पल्सर का बात हो गया। अब क्लच में अब जीबीटी पिन को जरूर चेंज कीजिएगा। जीबीटी पिन उसमें क्या होता है,
इंजन का साउंड ना बेहतर निकलता है। इंजन का साउंड गुम गुम तरफ का ना मजा आ जाता है साउंड से में। जीवीडी अगर आप बढ़िया से काम करते सुपर स्प्लेंडर में, होंडा शाइन में अगर जीवीडी नया डाल देते ओरिजिनल तो मजा आ जाएगा साउंड सुनकर दोस्तों। मतलब कस्टमर खुश हो जाएगा आपका साउंड सुन के ही, मतलब इतना मजा आएगा जीवीडी नया डाल देते तो मतलब मजा आएगा, समझे। तो जीवीडी नया डालना क्लच साइड में, और क्लच का तो मतलब क्लच का कंडीशन हिसाब से काम करना। क्लच सेंटर कटा हुआ तो डाल दीजिए असेंबली साइड, अगर सेंटर ठीक है तो क्लच पे डाल दीजिए। बहुत सारी कंपनी एफसीसी हो गया या इंड्योरेंस हो गया, एमके हो गया, बहुत सारी कंपनी किसी भी यूज कर सकते हैं। मैं किसी का प्रमोशन नहीं कर रहा, किसी भी यूज कर सकते जो आपको बढ़िया लगे। एमके हो गया वगैरह, मतलब कुछ भी यूज कर सकते हैं। अब चलिए आप बोर कौन सा कराए, मेन तो होता है बोर और हेड का काम। बोर आप लोग जब भी करें अच्छा खाद वाला से कराए और रोबोटिक मशीन से बोर कराए। ऑटोमेटिक जो होता है मतलब हाथ वाला से मत कराइएगा, उस मुझे बढ़िया नहीं होता, कहाँ रिंग ज़्यादा हो जाएगा कहाँ मुझे उस बोर नहीं कराना। आपको रोबोटिक मशीन से बोर कराना है, और बोर कराना क्रॉस कराना, क्रॉस कटिंग यानी राउंड वाला बोर कराना है, सीधा वाला नहीं। राउंड बोर कराना, क्रॉस बोर करना है। और पिस्टन आपको यूज करना है, अगर बजट कम है तो आप स्काई का यूज कीजिए पिस्टन। बजट कम का बात कर रहा हूँ, स्काई का पिस्टन बड़े चलता है। मैंने खुद अपना गाड़ी में स्काई का पिस्टन लगा के चला रहा हूँ। बजट कम है, स्काई का पिस्टन लगाइए, बिंदास चलता है, नो टेंशन। और है गॉज उषा हो गया, सेम हो गया, सब ब्रांड है, सब यूज कीजिए बिंदास होकर। बढ़िया कंपनी का पिस्टन यूज कीजिएगा। और बजट कम है तो स्काई का यूज कीजिए, बढ़िया पिस्टन है, समझे। बजट कम का और बढ़िया, अगर आपका बजट ज़्यादा है तो क्रॉस बोर कीजिए और उषा यूज कीजिए। गॉज मैं ज़्यादातर अपने इसमें गॉज यूज करता हूँ, मैं जितना इंजन बनता सब में गॉज। और बजट कम है कस्टमर का तो स्काई, गॉज या स्काई दोनों पिस्टन यूज करता हूँ। अब चलिए टाइमिंग का बात करते हैं। टाइम इंजन में क्या क्या लगे। अगर आपको लग रहा है कि टाइम इंजन पूरा झरझर झरझर साउंड कर रहा है तो पूरा किट डालिए, सिंगल सक्सेस नहीं होता है। सिंगल लगा डालिए, सिर्फ टाइम इंजन डाल दीजिएगा तो मज़ा नहीं आएगा। आपको पूरा किट डालना है, पुश रॉड तक डालना है। बजट ज़्यादा है इंजन में, पुश रॉड डाल दिया, टाइम इंजन किट डाल दीजिए, एक कुछ जरा साउंड नहीं मिलेगा इंजन में, टाइम इंजन का बिंदा साउंड मस्त हो जाएगा। अगर बजट कम इंजन में सिर्फ टाइम इंजन डाल दीजिए, और मेन रोलर जो बड़ा रोलर तो उसको डाल दीजिए, इंजन का साउंड ठीक हो जाएगा। मेन रोलर जो बड़ा रोलर आता है सिलेंडर में लगा हुआ उसको चेंज कीजिए, और टाइमिंग चेन सिर्फ चेंज कीजिए, आपका साउंड ठीक हो जाएगा, समझे। बजट कम है तो, बजट ज़्यादा है तो किट डाल दीजिए, बिंदास होकर चलेगा। फिर बात करें हेड का। हेड में क्या करना है, आपको रोकर चेक करना है। रोकर अगर ठीक है आपका तो रहने देना, रोकर अगर खराब है तो कैम चेक करना बढ़िया से। कैम अगर खराब है ठीक है, अगर कैम है तो कैम का सिर्फ बैरिंग चेंज कर देना है, कैम पूरा चेंज नहीं करना है। सिर्फ जो कैम का बैरिंग होता है ना उसको चेंज कर देना है। कैम का बैरिंग चेंज करने से काफ़ी हद तक इंजन का साउंड सही हो जाता है। इंजन का साउंड होता है ना, कैम का बैरिंग से ज़्यादा निकलता है। कैम का बैरिंग चेंज करना, इंजन का साउंड बढ़िया निकले। बैरिंग का ज़्यादा दाम नहीं आता कैम का। सुपर स्प्लेंडर हो गया, ग्लैमर हो गया, सब सेम आता है। हीरो होंडा का भी एक बार सेम आता है। तो सब कैम का बैरिंग चेंज कर देना, आपको साउंड बढ़िया चाहिए। तो अगर बजट ज़्यादा है तो कैम डाल दीजिए और रोकर रम डाल दीजिए, मजा आ जाएगा साउंड सुनकर इंजन का, समझे। रोकर रम कैम डाल दीजिए। कम बजट है तो आपको मैं दो चीज़ बता रहा हूँ, तीन चीज़। कम बजट इंजन मान रहे, बजट कम है तो आपको तीन कम करना, इंजन आप फिटिंग कर देना, कुछ नहीं करना आपको। पहला आपको टाइम इंजन सिर्फ डालना, इंजन खराब साउंड खराब है तो टाइम इंजन सिर्फ डालना। दूसरा कैम का बैरिंग डाल देना है। तीसरा पिस्टन डाल दीजिए और इंजन को पैक कर दीजिए। हाफ इंजन मजा आ जाएगा साउंड सुन के, हाफ इंजन में मजा आएगा साउंड सुन के। टाइम इंजन, कैम बैरिंग, पिस्टन, वॉल गार्ड चेक कीजिए ले से बढ़िया से। वॉल गार्ड कैसा है, कंप्रेसर वॉल गार्ड का कंप्रेसर भेड़ डाल के खींच के चेक कीजिए कि वॉल गार्ड का कंप्रेसर कैसा है। कंप्रेसर अगर कम रहेगा तो बाद में आपका दिक्कत करेगा। हीरो होंडा में तो ज़्यादा दिक्कत करता नहीं बैलगाड़ी का, मैं जितना देखा हीरो होंडा में अगर चलेगा ना पूरा हिलेगा तो भी नहीं दिक्कत नहीं करता हीरो होंडा में। ज़्यादा दिक्कत करता होंडा शाइन में, पल्सर में तो पूछो मत, अनलिमिटेड दिक्कत है पल्सर में। वॉल गार्ड का नया गाड़ी में गाड़ी टूट रहा है। मैंने इंजन बना था मतलब 500 से 600 किलोमीटर वॉल गार्ड टूट गया था। मैंने मेरे वीडियो डाला हुआ, मेरा आप लोग देखे होंगे ना, 500 किलोमीटर में वॉल गार्ड टूट गया था पल्सर में। तो पल्सर में कचरा कर दिया वॉल गार्ड, मतलब वो सब गाड़ी में कहते हैं इंजन। तो आपको वॉल गार्ड को जरूर जरा अच्छा से चेक कराना ले वाला से। तो वीडियो गाइस बहुत लंबा हो गया, तो जानकारी आप लोगों को थोड़ा भी हेल्पफुल लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दो यार। अब मज़ा नहीं आता लाइक नहीं करते। एक लाइक गाइस मुझे बहुत मोटिवेट करता है। आप लोग का मुझे प्यार चाहिए, सपोर्ट करते रहिए मुझे तक डेली। इस तरह मैं जानकारी लेकर आप लोगों को दिखा पाऊँ दोस्तों। अगर आप लोग इंजन बांधते जो मैं आप लोगों को तरीका बताया, जो चीज़ मैंने आप लोग बताया, उन सब चीज़ को फॉलो कीजिए, इंजन बांधिए, 100% का इंजन का साउंड बेहतर निकलेगा। अगर कुछ भी अगर डाउट हो तो स्क्रीन पर मेरा व्हाट्सएप नंबर है, जो कॉल करें मुझे बात कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में नंबर देकर रखा हूँ, आप लोग मुझे कॉल कर बात कर सकते हैं। इंस्टाग्राम में मेरा लिंक डिस्क्रिप्शन में, मुझे इंस्टाग्राम फॉलो कीजिएगा। फेसबुक पेज ही मेरा वहाँ पर है, फेसबुक पेज मुझे 11 से प्लस मेरा फॉलो पर, वहाँ में वीडियो डालता हूँ मैं, मुझे फेसबुक में फॉलो कीजिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। अच्छा जाएगा तब तक थैंक्स फॉर वॉचिंग। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें, और जो चीज़ मैं आप लोगों को बताया उन सब चीज़ों को फॉलो करें, काम करें। 100% इंजन का साउंड बेहतर निकलेगा। कम बजट है जो मैं आप लोग बताया क्या करना कम बजट में, वो सब चीज़ों कीजिए, 100% इंजन का साउंड बेहतर से बेहतर निकलेगा। उम्मीद करते जानकारी आप लोग को अच्छा लगा होगा। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, और कमेंट जरूर करते जाइएगा दोस्तों कैसा लगा मेरा वीडियो। आप लोग कमेंट नहीं कीजिएगा तो मुझे मालूम कैसे चलेगा कि मेरा वीडियो कैसा लग रहा है। अगर कुछ डाउट मतलब कुछ अगर मेरा वीडियो पर कमी है तो उस चीज़ को मुझे बताइए कि भाई आपका वीडियो इस चीज़ का कमी है, इस चीज़ को सुधारिए, मैं जरूर सुधारूंगा। चलिए तो समझे, मुझे कमेंट जरूर कीजिएगा।
लीजिएगा। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर कुछ अच्छा जानकारी लगे, तब तक थैंक्स फॉर